दोस्तों बात करते हैं एम्ब्रोडिल एस सिरप के बारे में। इस सिरप के कंटेंट्स की बात की जाए तो इसके अंदर एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और सल्बूटामोल आता है। दोस्तों ये सिरप मुख्य रूप से कफ यानी खांसी के लिए इस्तेमाल की जाती है। इस सिरप का सेवन करने से नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमे मलगम को ये सिरप पतला करती है, जिससे वो आसानी से खांसी के माध्यम से बाहर आ जाता है। तो दोस्तों ऐसे दवाएं संबंधी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।